यार कुछ दिन पहले हमारे मिक्सर का चटनी वाला जार टूट गया था और जब मार्केट में नया लेने गई तो 300-400 से कम का मिल ही नहीं रहा था। फिर मैंने सोचा एक बार मीशो पर चेक करते हैं, वहाँ मुझे ये बुलेट मिक्सर जार मिल गया और ऑनेस्टली मुझे काफ़ी पसंद आया। इसमें आप चटनी, मसाले, ड्राई फ्रूट्स और छोटी मोटी ग्राइंडिंग आराम से कर सकते हो और सबसे अच्छी बात इसके साथ एक्स्ट्रा लीड भी मिलती है, तो ग्राइंडिंग के बाद इसी को कंटेनर की तरह भी यूज़ कर सकते हो। ऑर्डर करने से पहले मैंने इसके सारे रिव्यूज़ भी चेक कर लिए हैं, काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ देखने को मुझे मिले। लिंक चाहिए तो कमेंट में लिंक लिख देना।